हेलो, एम आई ऑडिबल? जस्ट एनी ऑफ यू गाइज कैन जस्ट टाइप ऑडिबल एंड आई विल स्टार्ट विद द सेशन। वेटिंग फॉर द कमेंट। एम आई ऑडिबल? Kaushal has written. Okay, so we'll start with the session. I hope enough people are there and we can start. So this is the new thing these days. Not these days, it was there earlier also, stress, but no one used to talk about it, right? But now people are coming forward, they talk about it. It's becoming a normal thing to discuss about, right? Earlier they used to think it as a kind of socially accepted mental illness. I think that's the right word. It's an illness, kind of mental illness, but then people think it's normal. They accept it socially. Everyone thinks it okay. It's a normal thing. Everyone is going through it. You must have heard things like, अरे आपने आप क्या जानो मेरे साथ क्या हुआ है, मैंने तो आपसे भी ज़्यादा देखा है, आप मेरा स्ट्रेस नहीं समझ सकते, अरे आपका तो कुछ भी नहीं है। सो दीज काइंड ऑफ थिंग्स इट एक्चुअली लीड्स टू दी नॉर्मलाइजेशन ऑफ दी स्ट्रेस दैट एनी पर्सन इज गोइंग थ्रू। ओके, सो दैट्स वॉट आई वॉन्टेड टू शेयर इन दिस स्टार्टिंग, दैट इट इज़ नॉट अ सोशली एक्सेप्टेड मेंटल इलनेस। प्लीज़ डोंट एवर थिंक अबाउट दैट काइंड ऑफ डेफिनेशन एज फार एज this mental stress is considered. See, it is something that every person goes through. Every person faces some or the other incident in their life which actually forces them to look that incident in a dark manner. They try to think that why me only, I have been suffering from this and I won't be able to bear that kind of pain. But what I think is, like, there are some reasons for having that particular kind of thought. For example, if we are in stress, what are the reasons that actually lead to that kind of situation, that we'll discuss. Then we'll discuss what are the different solutions. Solutions are never, I can't tell you the exact solution, okay? मतलब कि ऐसा ही है, ऐसा ही करोगे तो एकदम ठीक हो जाएगा, कभी स्ट्रेस नहीं होगा। नो, दैट्स नॉट द सोल्यूशन, वो कभी होने से रहा। What's more important is to understand कि what is your own solution. Like what I will tell, just try to mold it according to your circumstances in your life. Accordingly you mold it. Like if you think, okay, that this thing is not valid, I cannot apply what I am telling, I cannot apply that thing in my life, don't apply. But at least try to find an alternative, like something similar to that thing. Okay, I will try to give you as many examples as possible. Okay, so we'll start with the reasons, right? So reasons, I personally think these are the four main reasons. That is my own perception, that is my own thinking as far as mental stress is considered. Don't try to generalize it. It's not valid for every person. It is what I think. So see, here starts the first lesson, that what I am telling is, it's not patthar ki lakeer, right? It's something that is a different thought, that is a new kind of thought. Maybe in your life, what I am about to tell today, maybe you must not have heard that kind of thing from anyone else, but that doesn't mean that this is the right thing. So first step to handle mental stress is, never ever try to think that the other person knows more, I know less, and what he says or what she says is the thing, and if I don't follow, I'll fall apart. No, such kind of attitude shouldn't be there. You should always be ready to learn, but you should be always curious to ask questions to yourselves and get answers by yourselves. That is the, see, this may seem philosophical, but this is the
main solution as far as mental stress is considered. It starts with this only. For example, if I am giving you some thoughts, if I am giving you some ideas, some solutions to deal with it, you don't think that is the solution. This is the first solution to deal with mental stress. I hope you are getting my point. I'll give more examples to explain this point. Okay. So first thing is, first reason is like overthinking, right? It's a very normal thing. You must have heard everyone tells these days to their friends, everyone, whenever you try to share your thoughts with anyone as far as this mental stress is considered, the first thing that they'll tell you is like, yaar to overthink kar rahi hai, yaar to overthink kar raha hai, itna nahi sochte, jaane de, let it go. Okay, that is good. See, that is very simple to tell na, kitna simple hai, main kisi ko bhi bol sakta hu ki are yaar chodo, matlab kya ye kyu soch rahe ho, jaane do, let it go, log to bolte rehte hain log, lekin aisa nahi hota hai. मतलब वो उस टेम्प्ररी मोमेंट पे आप बोल दो, ठीक है, लेकिन उस समय वो एक बार को सोच लेगा, ठीक है, कोई बात, लेकिन बाद में 2-3 मिनट बाद वापस वो सोचना स्टार्ट कर देगा सेम चीज़ को, ठीक है. तो वो सोल्यूशन नहीं है. सो ओवर थिंकिंग रीज़न है. रीज़न कैसे है मैं आपको बताता हूँ. जैसे आप कुछ भी सोचते हो, वॉट एवर यू थिंक, ठीक है, चाहे पढ़ाई को लेकर या फ्रेंड्स को लेकर या कोई भी चीज़ को लेकर लाइफ में, सबसे पहले जो आपकी थिंकिंग को डेवलप करता है वो करता है आपका इन्फॉर्मेशन, ठीक है. जैसे मान लो अगर मुझे, जैसे मान लो कल को जैसे आपके मन में है कि मुझे आईएएस बनना है, एक बार को ये है आपके मन में, तो आपकी थिंकिंग जो होती है वो कोई इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड होती है. या तो आपको कोई बोलता है कि बहुत अच्छी जॉब है, बहुत पावर मिलेगा, ये वो, या फिर कोई बोलता है कि लाइफ चेंज करने का एक मौका है लोगों की, आप चाहे कुछ भी डिफरेंस ला सकते हो, ठीक है, या फिर आपको कोई और बोलेगा कि दिस इज़ द मोस्ट प्रेस्टिजियस जॉब इन इंडिया, अगर ये हो गया तो सब हो गया, लाइफ सेट, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें. तो कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन होगी, कोई इन्फॉर्मेशन होगी जिसके बेसिस पे आप डिसीजन लोगे. किसी के लिए वो एकदम पर्सनल इंटरेस्ट हो सकता है, किसी के लिए पावर हो सकता है, ठीक है, किसी के लिए एकदम लोगों को हेल्प करने का एक कंपैशनेट, मतलब एक कंपैशन हो सकता है अंदर की, नहीं मुझे करना है काम, एक पैशन हो सकता है लोगों के अंदर. तो हर तरह के रीजंस होते हैं. तो इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे आप थिंकिंग करते हो, ठीक है. अब आपकी इन्फॉर्मेशन का सोर्स क्या है, इस पे डिपेंड करता है कि आपके पास कैसी इन्फॉर्मेशन आएगी, ठीक है. अब आप मुझे एक बात बताओ, अगर आपको जैसे मान लो आईएएस करना है, ठीक है, या फिर मान लो आपको बिज़नेस स्टार्ट करना है, तो आप किसी ऐसे की बात को सीरियस लोगे जिसको कोई आइडिया नहीं है बिज़नेस में या आईएएस के एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करने में, या फिर किसी ऐसे इंसान को सीरियस लोगे जिसको नॉलेज है. बस अभी 2 मिनट के लिए आप ये सोचना बस अपने मन में, ठीक है, एक बार को यू जस्ट थिंक अबाउट इट कि वेदर यू विल कंसिडर द एडवाइस ऑफ द पर्सन हु हैज़ जीरो एक्सपर्टीज इन द डोमेन दैट यू आर टॉकिंग अबाउट, और यू विल कंसिडर द एडवाइस ऑफ द पर्सन हु इज़ हाईली नोन फॉर एक्सपर्टीज इन दैट डोमेन. डेफिनेटली यू शुड कंसिडर दिस. ओके, सो व्हाट आई वाज टेलिंग कि यू शुड कंसीडर द एडवाइस ऑफ द सेकंड पर्सन. ओके, फॉर एग्जांपल अगर आपको, अब जैसे मैंने अभी ये बात वापस मैं दोहरा रहा हूँ, ठीक है, वापस आई एम ट्राइंग टू रिइटरेट कि ओवर थिंकिंग इज बेस्ड ऑन योर थॉट्स, राइट. योर थॉट्स आर बेस्ड ऑन द इन्फॉर्मेशन दैट यू गेट. योर इन्फॉर्मेशन इज बेस्ड ऑन द सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन. ओके, दिस इज अ साइकिल. सो व्हाट मैटर्स इज टू हिट at the root, that is to hit at the source. Always choose right source. Okay, so reasons, ये बहुत बड़ा reason है. मतलब किसी को पता नहीं, किसी की बात को लेके लोग serious हो जाते हैं. अभी 11th में 12th में क्या लेना है, मतलब अभी 10th का result आया, आप science लेनी है या maths लेनी है, कॉमर्स में जाना है या फिर arts लेना है, मतलब ये सब किस पे depend करेगा, ये कोई भी इंसान उससे नहीं पूछेगा जो already इस चीज़ से गुजर चुका है, कुछ senior student से या फिर किसी से नहीं. कोई रिलेटिव आके कुछ बोल देगा गली में, आपके स्ट्रीट में कोई आपके पड़ोसी कुछ बोल देंगे, गो फॉर साइंस. आजकल तो भाई साहब साइंस का ही ज़माना है, मतलब कौन देखता है आर्ट्स को, कौन पूछता है, या फिर कुछ भी, मतलब. और कोई जस्ट अपोजिट बोल देगा कि आर्ट्स को ले लो, साइंस का है, कुछ जॉब के इश्यूज हैं वगैरह वगैरह, ठीक है. तो व्हाट मैटर्स इज कि उस समय यू शुड थिंक,
दिस इज़ ऑल्सो फॉर द पेरेंट्स राइट. मतलब आई ऑब्वियसली अभी आई एम प्रेटी श्योर कि पेरेंट्स कम होंगे इंस्टाग्राम पे, दे विल नॉट बी सीइंग दिस, बट स्टिल इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू शेयर दिस विद योर पेरेंट्स ऑल्सो. लाइक दे शुड ऑलवेज ट्रस्ट द राइट सोर्स. ओके, सो अगर आपका सोर्स सही है तो फिर आपकी इन्फॉर्मेशन भी सही आएगी, बहुत लॉजिकल आएगी कि यार देखो साइंस लोगे तो ये होगा, अगर कॉमर्स लोगे तो ये होगा, और आर्ट्स लोगे तो ये होगा, ये पॉसिबिलिटीज़ है, ये अच्छे कॉलेजेस है, इसमें ये करियर ऑप्शंस है, और फिर आपका इंटरेस्ट भी मैटर कर रहा है. ठीक है, वो भी आपको समझना होगा कि किसी ने बोला तो अब उसने आपको रीजंस बताए, मतलब उसने आपको लॉजिक्स बताए कि देखो ये चीज़ है मैथ्स में, तो आपको फिर सोचना है कि यार मुझे मैथ्स पसंद है, मैं ये सब कर पाऊँगा या नहीं. ओके, आई शुड गो फॉर इट. ओके, दिस शुड बी योर लॉजिकल थिंकिंग फर्स्ट. तो ओवर थिंकिंग इज बेस्ड ऑन योर सोर्स ऑफ थॉट्स. ठीक है, दिस इज दी थिंक एज फार एज ओवर थिंकिंग इज कंसिडर. अगर आपका थॉट सही है तो आप ओवर थिंक नहीं करोगे. जैसे अगर 10 लोग बोलेंगे तो आप 10 बार सोचोगे यार अगर मैंने ये ले लिया तो. ओवर थिंकिंग इज ऑलवेज बेस्ड ऑन द वर्ड्स ऑफ तो. ओके, इफ इन इंग्लिश राइट, कि इफ दिस हैपन्स, इफ आई डोंट टेक दिस, इफ दिस हैपन्स, इफ दैट हैपन्स, इफ दैट हैपन्स, अगर ये नहीं हुआ तो, ऐसा हुआ तो, उसने ऐसा सोच लिया तो, अगर मैं नहीं लूँगा तो वो क्या सोचेंगे, अगर मैंने आर्ट्स ले लिया, इफ आई टेक आर्ट्स व्हाट परसेप्शन विल पीपल कंसिडर अबाउट मी इन माई सोसाइटी. इट डजेंट मैटर मैन, वाई डज इट मैटर. मतलब एट द एंड वॉट मैटर्स इज योर ओन मेंटल पीस राइट. अगर आप आर्ट्स ले, इफ यू आर टेकिंग आर्ट्स एंड ऑल द टाइम यू आर थिंकिंग वाइल गोइंग आउट, वाइल इंटरेक्टिंग, वाइल इन पार्टीज, ओके आई शुड अवॉइड डिस्कशन, दे लास्क मी कि अरे आपने तो आर्ट्स लिया है, आपने कॉमर्स साइंस क्यों नहीं लिया, वगैरह वगैरह. नो, अगर आप इफ यू आर थिंकिंग, दैट इज़ ओवर थिंकिंग राइट. ओवर थिंकिंग इज बेस्ड ऑन वॉट इफ, वॉट इफ, वॉट इफ, दिस इज इट, चेंज इट टू दिस इज इट. वॉट इफ आई डोंट केयर, दिस इज इट, ये है, आई हैव टेकन आर्ट्स एंड आई विल गो फॉर इट एंड आई विल डू माई बेस्ट. इट्स अ लॉजिकल डिसीजन दैट आई हैव टेकन. ओके, सो दैट इज द फर्स्ट थिंग. सेकेंड इज ओवर थिंकिंग फर्स्ट. सेकेंड इज एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम वन सेल्फ एंड अदर्स. इट्स अ सब पार्ट ऑफ दैट थिंग ओनली व्हाट आई डिस्कस राइट नाउ. सो एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम अदर्स aren't isn't the main concern. Expectations from one for ourselves, from oneself, what we expect from ourselves is more important than what we expect from others or what others expect from us, right? So khud se expect wahi karna chahiye jo aapko lagta hai ki aap capable ho karne ke. theek hai, main ye nahi keh raha ki I'm not telling that you aren't capable of doing big things or you aren't capable of doing that thing or this thing, but you should always know your strengths, right? अभी if you don't know how to swim, you can't tell कि मेरे को मतलब एकदम मैं तो आज समुद्र पार कर जाऊँगा, अरे फिर दोस्तों के साथ गए चलो आज नदी में कूद जाते हैं और. ये example बहुत lame है, I know, लेकिन but you have to understand that your capability decides your expectations, right? And you know your capability. For example, जैसे मैं हूँ तो I know that I can read for 12 hours, I can read for 14 hours. I know this. जब मैं कल को दिल्ली में, पहले मैं दिल्ली में था जब प्रिपरेशन कर रहा था इसके तो मुझे पता था कि मैं, हाँ मतलब मैं पढ़ सकता हूँ, 14 घंटे पढ़ सकता हूँ, 15 घंटे पढ़ सकता हूँ, मेरी कैपेबिलिटी है, इतनी कैपेसिटी है. और अगर जैसे अगर मान लो मैं पियानो भी बजाता हूँ तो आई नो कि मतलब मेरे को इंटरेस्ट है, मैं सीख सकता हूँ, समझ सकता हूँ इस चीज़ को. लेकिन कल को कोई मुझे बोलेगा कि नहीं गो फॉर समथिंग एल्स, कोई मुझे बोलेगा कि बायोलॉजी का कुछ मतलब कोई एक्सपेरिमेंट करो, या फिर कोई मुझे MBBS रिलेटेड कोई डाउट पूछ लेगा, तो आई नो मैं नहीं हूँ कैपेबल उसका आंसर देने में. तो मैं ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती अपने आप को वो अपने आप को बड़ा बनाने के लिए कुछ भी बोल दूंगा. आई शुडंट टेल कि नो दिस शुड बी डन, MBBS में ये होता है, MBBS में वो होता है, आपको ये नहीं करना चाहिए. नो, आई नेवर टेल दिस थिंग्स. आई ऑलवेज फॉरवर्ड दैट थिंग टू सम ऑफ माई MBBS फ्रेंड. ओके, अभी भी जैसे कोई मेरे पास डाउट होता है तो मैं कभी ये नहीं कहता कि मुझे पता है, मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि यार आप उनसे बात कर लो, उनको अच्छा आइडिया MBBS का. सो एक्सपेक्टेशन फ्रॉम माई सेल्फ is limited to what I know I am capable of. तो यही आपको समझना है कि अगर आप expect बहुत ज़्यादा कर रहे हो खुद से तो stress तो होगा ही फिर आपको. अगर आपको लग रहा है कि नहीं एकदम मतलब मैं कर सक एक मैं वो नहीं कह रहा हूँ कि आपको अपने से मतलब अपने आप को restrict करना है, नहीं वो नहीं कह रहा हूँ. आई एम टेलिंग यू शुड नो वॉट योर कैपेबिलिटी इज, अकॉर्डिंगली यू परफॉर्म बेस्ट. अगर आपको लगता है 14 घंटे पढ़ सकते हो तो आप 14 घंटे एक दिन की बात नहीं कर रहे हो, तो आप 14 घंटे एक साल तक पढ़िए. वो होता है आपका एक्स्ट्रा एफर्ट डालना,
ठीक है, वो कैपेबिलिटी को क्वेश्चन करना नहीं होता है। अगर आपको लगता है कि आपको बायोलॉजी पसंद है, ओके गुड, गो फॉर थिंग्स, गो फॉर डिफरेंट स्ट्रीम्स इन बायोलॉजी, दैट इज़ योर कैपेबिलिटी दैट यू शुड नो। बट यू शुडेंट बी लाइक कि नहीं मेरे को तो सब आता है। और ये लोग क्यों करते हैं, क्योंकि उनको खुद से उम्मीद ये होती है कि मैं अपने सबके सामने मैं अच्छा बनना चाहता हूँ। सब मुझे ये सोचे कि अरे इनको तो इतना नॉलेज है, ये तो इतने टैलेंटेड इंसान हैं, मतलब वो नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो एक्सपेक्टेशन फ्रॉम वन सेल्फ शुड ऑलवेज बी लिमिटेड अकॉर्डिंग टू द कैपेबिलिटीज दैट यू हैव, एंड नो वन नोज बेटर देन यू वॉट यू आर केपेबल ऑफ। यू आर केपेबल ऑफ एनी थिंग, बट इट शुड बी बेस्ड ऑन लॉजिक्स। ओके, इट शुडेंट बी बेस्ड ऑन, मैं उन चीज़ों में ज़्यादा बिलीव नहीं करता जो ये कोर्ट्स वगैरह बनाते हैं। और मतलब ठीक है मूवीज़ वगैरह में दिखाते हैं, पर यू ऑलवेज सी कोई भी इंसान की कभी भी कोई भी इंस्पिरेशनल मूवी आती है तो हमेशा कोई एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट को लेकर आती है। आप मिल्खा सिंह जी का देख लेंगे तो वो भागने की मतलब रनिंग की बात की जाएगी, ठीक है, सचिन जी का देख लेंगे तो मैं क्रिकेट की बात की जाएगी, कोहली, इट इज़ ऑलवेज अबाउट अ स्पेसिफिक प्रोफेशन। सो उन्होंने अपना जी जान सब कुछ उसमें ही दिया है। वही मैं बात कर रहा हूँ कि उनको पता है मेरी कैपेबिलिटी ये कि मैं क्रिकेट खेल के ये से ये कर सकता हूँ, तो वो करते हैं। मुझे पता है कि मैं 14 घंटे पढ़ के ये बन सकता हूँ और ये कर सकता हूँ, तो मैं करता हूँ। ठीक है, तो वो आपको समझना है, ठीक है, आपकी कैपेबिलिटी क्या, फालतू के एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है। ठीक है, अंडरस्टैंड दिस थिंग। थर्ड थिंग इज़ पीयर प्रेशर। ठीक है, सो पीयर प्रेशर इट्स अ नॉर्मल थिंग। एक्सपेक्टेशंस का मैंने बात कर लिया, आपसे ओवर थिंग की बात करें। थर्ड इज़ पीयर प्रेशर। पीयर प्रेशर आजकल सबसे जो मेजर रीज़न है, द मोस्ट क्रिटिकल रीज़न इज़ द पीयर प्रेशर। वॉट सी दैट वी मेक जोक, दैट काइंड ऑफ जोक्स की शर्मा जी का बेटा एंड ऑल, दीज आर कॉमन जोक्स ऑन सोशल मीडिया, राइट। बट सी वॉट आई थिंक इज कि यू शुड ऑलवेज ट्राई टू टॉक टू योर पेरेंट्स, राइट। टॉक इन द सेंस, ऐसे नॉर्मल बात नहीं करता कि कैसे हो क्या हो, मतलब टॉक टू योर पेरेंट्स इन द सेंस यू शुड ओपन अप, कि यू शुड टेल योर पेरेंट्स हाउ डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोफेशंस आर कमिंग अप, एंड इट्स नॉट लिमिटेड टू इंजीनियरिंग एंड साइंस, एंड इट्स नॉट, एंड मार्क्स aren't the only thing that matters, and achievements have various forms. I know it's very philosophical and for and considering this generation gap, it's very difficult to make your parents understand. I totally agree, but it's not impossible, right? Step by step you try to open up with your parents, try to tell them what you feel about studies or for other things. If you have interest in anything else, try to tell them. थोड़ा खुल के रहो, मतलब आई नो इट्स डिफ़िकल्ट, वो जनरेशन गैप होता है तो अपन नहीं बोल पाते, आई हैव गॉन थ्रू इट, लेकिन मैं धीरे धीरे ये बात को समझाऊंगी कि कोई भी चीज़ को करने का तरीका ये नहीं होता कि एक बार में आप ब्लास्ट कर दो, नहीं ऐसा नहीं होता है कि एक बार में यू टेल एवरीथिंग वन डे एंड यू स्क्रीम एंड वॉट इज नो, शुड ऑलवेज बिल्ड अप स्लोली स्लोली, धीरे धीरे, जैसे बूंद मुझसे खड़ा बनता है, वैसे स्लोली स्लोली डेली आप कुछ, कोई आप बातें शेयर कर रहे हो अपने पेरेंट्स से, कोई आपने एक बात बताई कि उसने तो ये किया है, पापा वो तो उस प्रोफेशन में गया है, देखो उसने मतलब इंजीनियरिंग की पर क्या हुआ एट दी एंड, तो उसने मतलब ये मतलब से उसने एट दी एंड तो अपना खुद का पैशन फॉलो किया ना, एट दी एंड तो वो अभी आज देखो म्यूज़िक बना रहा है या फिर वो कुछ भी कर रहा है वगैरह वगैरह, मतलब तो ये चीज़ें आपको स्लोली स्लोली बोल के माइंड को चेंज करना पड़ता है अपने पेरेंट्स के, अपने रिलेटिव्स के, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि वॉट सी दिस सोसाइटी, आई डोंट नो वाई आई थिंक सो, बट आई थिंक दैट इज़ द रियलिटी, कि दिस सोसाइटी मेक्स यू फील कि पेन इज़ फन, मतलब वो आपको ऐसा बना देंगे कि आपको लगने लगेगा कि यार मतलब ठीक है कोई बात नहीं यही न्यू नॉर्मल है, लेकिन ऐसा नहीं होता, मतलब पेन इज़न्ट फन, राइट। पेन शुड बी समथिंग दैट शुड बी बॉदरिंग टू देम ऑल्सो, कि मतलब हमारा बच्चा परेशान है, फिर हम रिलेटिव्स को भी लगना चाहिए, इंस्टेड व्हाट दे थिंक, नॉर्मल है चलता है, इतना तो होता ही है, अभी लाइफ में कुछ बड़ा बनना है तो ऐसा तो ऐसा नहीं होता है। यू टॉक टू योर चिल्ड्रेन एंड देन यू सॉल्व द डिफरेंसेस आउट, राइट, यू आस्क देम व्हाट इज़ द इशू, यू टेल देम सम सॉल्यूशंस, सो दैट इज़ द थर्ड थिंग। सो पीयर प्रेशर विल बी देयर ऑलवेज, इट विल बी देयर। सो मैं उसका कोई एक सोल्यूशन नहीं बता रहा हूँ कि भाई एकदम कि यही सोल्यूशन है पीयर प्रेशर का, पर ठीक है पीयर प्रेशर मतलब ये आपको हर फील्ड में रहेगा, हर जगह रहेगा, कोई एक ऐसी चीज़ बता दो, मतलब इवन आई थिंक मतलब बड़े से बड़े इंसान को भी कहीं ना कहीं लगता होगा, मन में एक बार को तो लगता होगा कि यार मतलब वो ऐसा कर रहा है, मतलब या फिर
भले जलता ना हो पर अकबर को एक बार के मन में फीलिंग तो आती ही होगी कि यार आई शुड परफॉर्म लाइक हिम और आई डोंट नो वाई ही इज़ परफॉर्मिंग सो वेल एंड वाई आई एम नॉट एबल टू इवन दो वी आर गेटिंग सेम फैसिलिटीज़. सो दीज काइंड ऑफ थिंग विल ऑलवेज स्टे. वॉट मैटर्स इज हाउ यू डील विद इट. एंड आई विल गिव यू सम सोल्यूशंस टू डील विद पीयर प्रेशर ऑल्सो. एंड फोर्थ, सो फर्स्ट इज ओवर थिंकिंग, सेकेंड इज एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम वन सेल्फ एंड फ्रॉम अदर्स, थर्ड इज पीयर प्रेशर, एंड फोर्थ इज चॉइसिस. मतलब वॉट चॉइसिस यू मेक, चॉइसिस ऑफ फ्रेंड्स, फॉर इफ यू आर अ सिनेमा लवर देन मूवीज, हॉबीज, फूड एक्सेट्रा, ऑल ऑफ दीज मैटर एज फार एज योर मेंटल हेल्थ इज कंसिडर्ड. सी फ्रेंड्स, फ्रेंड्स यार मतलब बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं. मतलब आई पर्सनली फील, क्योंकि अगर आप एजुकेशन को ले लो या फिर आप कोई आर्टिस्ट को मतलब आर्टिस्टिक फील्ड्स को ले लो या फिर आप कुछ भी ले लो, कोई भी प्रोफेशन ले लो, बीच में कुछ टाइम ऐसा आता है जब आप अपने पेरेंट्स से फैमिली से दूर रहते हो. यू गो फॉर फॉर कॉलेज और मे बी फॉर सम काइंड ऑफ इंटर्नशिप और फॉर सम मेजर्स, और यू गो अवे फ्रॉम योर फैमिली, राइट? देर इज़ अ पीरियड वेर यू गो अवे. सो एट दैट टाइम यू मीट न्यू पीपल, यू गेट सम न्यू फ्रेंड्स. सो वाइल चूजिंग यू शुड ऑलवेज नो, आई एम नॉट टेलिंग कि आई एम नॉट डिफाइनिंग अ गुड फ्रेंड, नो वन कैन डिफाइन, सबका अपना एक गुड फ्रेंड होता है, ठीक है. आई एम जस्ट टेलिंग कि चूज अ फ्रेंड विच सूट्स योर माइंड सेट. अगर आपको लगता है कि आपको मतलब ऐसा दोस्त चाहिए जो पढ़ने में बहुत तेज हो तो ही आप पढ़ पाओगे, तो आप वैसा दोस्त बनाओ. अगर आपको लगता है कि डजेंट मैटर कि वो पढ़ने में कैसा है, मैं तो अपना ध्यान रखूँगा, मैं तो फोकस्ड रहूँगा, तो आप वैसे आपको फिर कैसे आपका दोस्त बनाओ. मतलब वो अगर चिल कर रहा है तो आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए. लेकिन सी ये कोई जो ये प्रॉवर्ब है कि संगत का बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है, जैसे रंग वैसे ढंग, बोलते हैं ना ये चीज़. आई एम नॉट टेलिंग कि ये एकदम रियलिटी है कि ऐसा ही होता है, लेकिन सी देर इज़ अ बिट ऑफ ट्रूथ इन इट. बिकॉज वॉट आई फील कि कहीं ना कहीं आप जैसे साइकोलॉजिकल फैक्ट भी है कि योर बिहेवियर माइंड सेट इज़ डिफाइंड बाय द सर्कल ऑफ पीपल यू आर स्टेइंग विथ, राइट? सो अगर आपका दोस्त बिल्कुल चिल है तो जैसे मतलब चिल इन द सेंस कि मतलब जैसे मान लो उनके घर में उनके पापा का बहुत बड़ा बिजनेस है और उसको इतना टेंशन नहीं है, उसको एक ही ठीक है उनको बिजनेस संभालना है, पर दूसरे तरफ आपके घर में कंडीशन ऐसी है कि बिल्कुल एकदम आपको आपके ऊपर ही डिपेंडेंट है आपकी फैमिली, अगर आप पढ़ोगे लिखोगे नहीं, आप जॉब नहीं लगोगे तो सफ़र करेगी आपकी फैमिली, वो नहीं करेगा. तो मैं ये नहीं कह रहा कि उसे दोस्ती तोड़ दो, पर मैं ये कह रहा हूँ कि ये बात को समझो कि उससे दोस्ती करके और उसके साथ घूम फिर के एट दी एंड वो तो सेटल्ड ही रहेगा, वो पहले से सेटल्ड है, लेकिन ये है कि आपका माइंडसेट क्या हो जाएगा, आपका माइंडसेट भी यही हो जाएगा कि नहीं यार छोड़ो, क्या करना है मेरे को, क्या मतलब, नहीं पढ़ना लिखना, क्या फ़र्क पड़ता है पढ़ाई से, मैं भी इसी के साथ बिज़नेस में जुड़ जाऊँगा कहीं ना कहीं, इधर उधर निकल लूँगा, कुछ ना कुछ चालू. तो ये ऐसा नहीं, पहले आप ऐसे नहीं थे ना, लेकिन उसके साथ रहने के बाद आपका माइंड सेट ऐसा हो गया. लेकिन आप ये नहीं समझ रहे हो कि आपने चुना ही गलत. मतलब आपका जो दोस्त है, मैं ऐसे नहीं कह रहा कि वो इंसान ख़राब है, प्लीज़ मिसअंडरस्टैंड मत करिएगा, वो इंसान बहुत अच्छा है, ठीक है, सब कुछ अच्छा है, बस आपको ये समझना है कि आपके लिए वो इंसान सही नहीं है. तो यू शुड ऑलवेज ट्राई टू चूज राइट पीपल इन योर लाइफ, ठीक है. एंड देर इज़ नो डेफिनेशन ऑफ राइट, हु इज़ अ गुड पर्सन, हु इज़ अ बैड पर्सन, देर इज़ नो डेफिनेशन, ओके. यू डिफाइन योर ओन डेफिनेशन. जो मैंने आपको समझाया है उस बात को समझो कि मुझे जैसे कि मैं जैसे डेली प्रिपरेशन करने गया था तो बहुत सारे दोस्त थे जो प्रिपरेशन करने रहते, पर मुझे पता था, मुझे ये बात पता थी कि देखो मेरे को 14 घंटे पढ़ना होता है, मुझे 15 घंटे पढ़ना होता है, मुझे ऐसा इंसान चाहिए या फिर ऐसे दोस्त चाहिए जो बिल्कुल फोकस्ड रहे, मतलब जिनको जो सीरियस है इस चीज़ को लेकर, क्योंकि बहुत लोग नॉन सीरियस आ जाते हैं, मतलब बस घूमने फिरने चिल करने हैं कि भाई ठीक है घूम लेंगे फिर लेंगे. लेकिन मेरे को पता था कि नहीं, कुछ लोग हैं जो जो सही से पढ़ेंगे और जो साथ में रहेंगे, मतलब जो मेरे को भी मोटिवेट करेंगे. और ये हुआ, ये रियलिटी है. अगर मैं जैसे मेरे साथ एक दोस्त था, आई वुडंट मेंशन द नेम, पर हम साथ ही रहते थे, तो अब जैसे मैं 12 घंटे पढ़ के उठता था तो मैं बाहर जाता था, मान लो कुछ भी थोड़ा चाय वाय पीने या फिर घूमने ऐसे थोड़ा छत वत पे, तो मैं देखता था कि वो तब भी पढ़ रहा होता था, मतलब वो 13th hour भी पढ़ रहा होता था. तो मैं तुरंत के तुरंत मतलब फटाफट मतलब कुछ भी फ्रिज से कोई भी जूस वगैरह उठा के वापस पढ़ने आता था. तो
फिर कहीं ना कहीं मुझे फिर मन में लगने लगता था कि अरे यार नहीं नहीं है, वाई आई एम वेस्टिंग माई टाइम, लेट स्टडी सी, सो इट मैटर्स. मतलब मैं शायद अगर वो नहीं होता तो शायद मैं 14 घंटे नहीं पढ़ता, शायद मैं 14 घंटे नहीं पढ़ता तो मैं नहीं क्लियर कर पाता. मे बी, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि 14 घंटे पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि इट मैटर्स कि आपका आपके साथ लोग कैसे हैं. सेम गोज़ विथ अदर थिंग्स ऑल्सो. कोई भी चीज़ को ले लो, आपका बिजनेस ले लो या फिर आपकी कॉलेज लाइफ ले लो. आजकल ये नया ट्रेंड चल गया कि लोग, मतलब आई डोंट नो व्हाई, आई थिंक सो, जैसे मान लो बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है स्मोकिंग का. मतलब आई हैव सीन पीपल फ्रॉम हेटिंग टू स्मोक टू लविंग टू स्मोक ओनली बिकॉज ऑफ देयर फ्रेंड्स. आई एम नॉट टेलिंग दिस इज रॉन्ग, इट्स अ फ्री कंट्री, यू डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू, नो देर आर नो रेस्ट्रिक्शंस. आई एम जस्ट टेलिंग योर फ्रेंडशिप मैटर्स. मतलब कल को ये नहीं होना चाहिए कि आप उस चीज़ को रिग्रेट करो. अगर आप उसके बाद भी अगर आपको लगता है सब नॉर्मल है, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, मेरे को अच्छा लग रहा है, अच्छा दोस्त है, तो ठीक है, लिव विथ इट, ठीक है. सो चॉइसेस मैटर. सेम गोज विद द मूवीज, हॉबीज, एवरीथिंग. आई विल डिस्कस अबाउट इट, ठीक है. सो दीज आर द मेजर रीजंस, लाइक ओवर थिंकिंग, एक्सपेक्टेशंस, पीयर प्रेशर एंड चॉइसेस. सो नाउ आई विल ट्राई टू गिव सम ऑफ द सॉल्यूशंस. ओके, सो इट स्टार्ट्स विद द फर्स्ट सॉल्यूशन राइटिंग इज कि मैनेज योर टाइम वेल. मैनेजमेंट ऑफ द टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट एज फार एज हैंडलिंग मेंटल स्ट्रेस इज कंसिडर्ड. सी, स्ट्रेस तब होता है जब हम कोई ऐसी चीज़ नहीं कर पाते हैं या फिर कोई हम इस चीज़ में अनसक्सेसफुल रहते हैं, जब हमको लगता है कि अरे यार, मतलब ये तो काश मैं कर लेता इसको, काश ही मैं टाइम से कर लेता, या फिर ये क्यों नहीं हो पाया. मतलब कोई भी चीज़ को लेकर देख लो, कोई भी, एनीथिंग, ठीक है. सो मैनेजिंग योर टाइम वेल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया एज फार एज हैंडलिंग मेंटल स्ट्रेस इज कंसिडर्ड. सी, एंड मैनेजिंग योर टाइम वेल इन द सेंस, लाइक यू शुड ऑलवेज डिवाइड योर डे. मतलब यू शुड बी नोइंग इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग इटसेल्फ यू शुड बी नोइंग कि वॉट इज माई प्लान फॉर द डे, हाउ आई एम गोइंग टू डिवाइड इट, वॉट आर द थिंग्स दैट आई एम गोइंग टू डू. लाइक फिजिकल एक्टिविटी अगर आपका है तो फिक्स कर लो. मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम बिल्कुल रोबोटिक हो जाओ, पर एटलीस्ट फिक्स. तो आपको, मतलब मेरा कुल मिला के पॉइंट ये है कि आपका टाइम इस तरह से मैनेज होना चाहिए कि आपको एट द एंड ऑफ द डे ये फील नहीं होना चाहिए कि शिट यार, मैंने टाइम वेस्ट किया, या फिर क्यों मैंने ऐसा किया यार, मैं कर लेता तो सही रहता. रिग्रेट नहीं होना चाहिए. अब उस टाइम में अगर आप 3 घंटे मूवी देख रहे हो या आप टीवी सीरीज देख रहे हो, तो भी आपको रात को ये फील नहीं होना चाहिए कि यार मैंने क्यों किया ऐसा, टाइम वेस्ट कर दिया. अगर आपको लग रहा है देखने के बाद ठीक है नॉर्मल है, हाँ ठीक है, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं ऐसा ही हूँ. मतलब ऐसे भी लोग होते हैं, आई हैव सीन, कि लगातार, तो ठीक है. तो उसमें ये नहीं है, मैं उस चीज़ को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ. मैं जैसे ये कह रहा हूँ कि आपको ये फील नहीं होना चाहिए, यू शुडेंट फील कि आई हैव वेस्टेड माई टाइम. दैट्स वॉट आई मीन बाई मैनेजिंग ऑफ योर टाइम. लाइक यू शुड डिवाइड, जैसे मेरा फिक्स है कि मैं सुबह फिजिकल, जैसे मैं सुबह करता हूँ एक्सरसाइज वगैरह करता हूँ, तो मेरा फिक्स है कि मैं सुबह 1 घंटा एक्सरसाइज करूँगा. अब ये ऐसे एकदम टाइम फिक्स नहीं है. सी, मैनेजिंग योर टाइम एंड हैविंग अ टाइम टेबल आर टू डिफरेंट थिंग्स. आई पर्टिकुलरली डोंट बिलीव इन हैविंग फिक्स्ड टाइम्स फॉर एवरीथिंग. वॉट आई बिलीव इन मैनेजिंग योर टाइम, कि अगर मान लो जैसे कि मैं रात को लेट सो रहा हूँ, 2 बजे सो रहा हूँ, तो ठीक है, मैं अगर 8 बजे भी उठ रहा हूँ, तो 8 बजे उठ के भी मेरा फिक्स है कि मैं 1 घंटा एक्सरसाइज करूँगा. किसी दिन मैं 12 बजे सो गया, तो 6 बजे उठ के मैं 6 से 7 कर लूँगा. 2 बजे सो रहा हूँ, तो 8 से 9 कर लूँगा. ठीक है, ऑफिस का मेरा फिक्स है कि मैं 10 बजे जा रहा हूँ, तो मैं ठीक है शाम को, अब शाम का फिक्स नहीं, कब आऊँगा, तो मैं पहले से फिक्स नहीं कर सकता, तो मुझे स्ट्रेस हो जाएगा. मान लो मैंने फिक्स कर लिया कि शाम को मैं 6 बजे डेली, मतलब मैं दौड़ने जाऊँगा, या शाम को 6 बजे मैं डेली बैडमिंटन खेलूँगा. किसी दिन काम ज़्यादा आ गया और मैं नहीं कर पाया, मैं 8 बजे आया, फिर मैं सोच रहा हूँ. ओके, सो थिंक थोड़ा नेटवर्क इशू आया था. हाँ, सो व्हाट आई वाज टेलिंग कि जैसे मान लो मेरे को ये कि मैं शाम को 6 बजे, मतलब मेरे को आके कुछ, मेरे को मान लो बैडमिंटन खेलने जाना है, मेरा आई हैव फिक्स्ड इट कि एवरी इवनिंग आई विल प्ले बैडमिंटन एट 6 PM. सपोजिटली फॉर 2-3 डेज आई एम नॉट एबल टू कम ऑन टाइम, आई एम कमिंग एट 9 or 10 इन द नाइट. सो फिर आई विल स्टार्ट फीलिंग दैट स्ट्रेस. ओ शिट, आई हैव नॉट प्लेड बैडमिंटन सिंस लास्ट 4 डेज, माई फिटनेस will go away and I'll not feel good and XYZ, there are so many things, overthinking, what जो मैंने कहा था ना reasons. तो क्यों हो रहा है आपको, क्योंकि आपने पहले से एक गलत प्लान बनाया, मतलब टाइम फिक्स किया, वो नहीं करना है. आप ठीक है नॉर्मल रहो, आपको ये रखो कि नहीं यार मुझे, मतलब ठीक है नहीं खेल पाया, कोई बात नहीं, इट्स ओके, मेरी गलती तो नहीं थी.
फिर उसके बाद आप सैटरडे संडे को जो आपको टाइम मिल रहा है सैटरडे संडे को आप संडे को खेल लो 2 घंटा, आप डेली आधे घंटा खेल रहे हो, आप संडे को 2 घंटा खेल लो, 4 दिन मिस हो गए तो कोई बात नहीं। संडे को नॉर्मली आप नहीं कर रहे थे ना पहले, पहले आप रेस्ट कर रहे थे, पर आप इस बार संडे को खेल लो तो आपको फिर मंडे को फिर से नॉर्मल लगेगा कि ओके गुड या इट्स गुड, आई एम फीलिंग गुड कि आई प्लेड येस्टरडे 2 आवर्स। सो यू शुड नेवर डू क्या बोलेंगे उसको प्री प्लान, मतलब पहले से प्लान नहीं करना है कि एग्जैक्टली यही करूँगा इस टाइम पे, नहीं, दीज आर द थिंग्स फॉर योर स्ट्रेस। ठीक है, आप पहले से सब सोच के रखते हो कि ऐसा ही होगा, ऐसा ही करेंगे, अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर यू स्टार्ट फीलिंग द स्ट्रेस। सिंपल, सी दीज थिंग्स आर वेरी सिंपल, यू हैव टू थिंक इट। जैसे ये बहुत सिंपल चीज़ है, लेकिन आपको सोचना है कि नहीं यार, मतलब मैं अपने टाइम अच्छे से मैनेज करूँगा। अगर मैं रात को 9:30 बजे आ रहा हूँ, किसी दिन में लेट हो गया तो ठीक है, उस दिन मैं वैसे ही इतना स्ट्रेस जो, तो मैं आके ऑलरेडी आराम से खाना खा के बढ़िया से मूवी देखूंगा या घर पे बात करूंगा या कोई अच्छे दोस्तों से बात करूंगा, माइंड को रिलैक्स रखूंगा। उस दिन मैं आके ये नहीं सोचूंगा वो शिट मैंने वो मिस कर दिया, वो मैंने मिस कर दिया, क्यों सोचना। मतलब ठीक है यार, आपके हाथ में तो नहीं था ना, जब जो आपके हाथ में नहीं, कंट्रोल में नहीं है, उसका क्यों सोच रहे हो। फिर दूसरी आपकी ये पहला सोल्यूशन हो गया कि टाइम शुड बी मैनेज वेल, डिवाइड योर डे अच्छे से, मतलब इन द सेंस ऐसे डिवाइड कर लो कि अच्छा अगर मेरा ये चीज़ें मेरे को करनी होती जनरली, अगर इफ़ आई एम नॉट एबल टू डू इट देन ओके फाइन, आई मे बी डूइंग इट फ्रॉम नेक्स्ट वीक और फ्रॉम संडे मे बी। जैसे अब ठीक है, मैंने आपको इनफ एग्जाम्पल्स दी थी। दूसरा जो सोल्यूशन है वो है टॉक टू समवन। सी दिस पॉइंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ट्राई टू अंडरस्टैंड। सी आई विल टेल यू कि मैंने आपको पहले पेरेंट्स की बात बताई कि पेरेंट्स से अपना क्लोजनेस डेवलप करी है, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि पेरेंट्स नहीं कोई भी हो, एटलीस्ट यू शुड हैव वन और टू पर्सन, इफ नॉट, मतलब आई एम नॉट लिमिटिंग इट टू, 4 भी हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं, शायद 1 भी हो सकता है। यू शुड हैव सम सॉर्ट ऑफ ग्रुप, स्मॉल ग्रुप, नॉट 2-3, मतलब प्लीज डोंट गो बाय दी नंबर्स। शुड हैव सम पर्सन इन योर लाइफ टू टू होम यू कैन शेयर एवरीथिंग, एंड दैट पर्सन विल नॉट जज यू, दैट पर्सन विल नॉट टेल यू दैट यू आर रॉन्ग और यू आर राइट, दैट पर्सन विल जस्ट लिसन टू यू, ओके आई अंडरस्टैंड, ही और शी शुड टेल आई अंडरस्टैंड, ही और शी शुडंट टेल यू आर राइट और रॉन्ग, ओके ही कैन गिव यू एडवाइस कि ठीक है आप ये गलत कर रहे हो या फिर ये सही कर रहे हो, आई थिंक ऐसा नहीं करना चाहिए वगैरह वगैरह, ठीक है, लेकिन यू शुड हैव दैट काइंड ऑफ पर्सन। इफ़ यू आर नॉट हैविंग, आई एम नॉट टेलिंग कि यू शुड फील, अभी अभी इस समय भी कुछ लोग स्ट्रेस ले रहे होंगे, अरे यार ऐसा बोल दिया, मतलब अब मेरे पास तो कोई ऐसा है नहीं, कोई दोस्त नहीं, ठीक है, ये चीज़ें सीखनी है तुरंत के तुरंत, कभी सोच के आप ऐसे स्ट्रेस नहीं ले सकते, मतलब तो आप उस पर एफर्ट डालिए, मेक एफर्ट्स। अगर आपको लगता है कि एफर्ट्स इन द सेंस, क्या आपको लगता है कि किसी में, हाँ मतलब यार ही कैन बी अ गुड फ्रेंड ऑफ माइन, अब आपने उससे ज़्यादा बात नहीं की है, यू हैवन टॉक मच, यू आर यू जस्ट सेड एक्वेंटेंसेज और नॉर्मली फ्रेंड है आप, ठीक है, लेकिन आप उस पर एफर्ट डालिए, आप किसी दिन उसको बोलिए कि यार कोई बात उससे शेयर करने की कोशिश करिए, धीरे धीरे आप उससे क्लोज होते जाएंगे, ठीक है, धीरे धीरे आप उसको सब समझाएं, मतलब सब अपनी बातें शेयर करने लगेंगे, वो आपको अपनी बातें शेयर करेगा, करेगी जो भी आप, फिर मतलब सी आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द कंसेप्ट ऑफ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड और वो, प्लीज़ डोंट मिसअंडरस्टैंड, वॉट आई एम ट्राइंग टू टेल इज की हैव अ यू शुड हैव अ पर्सन टू होम यू कैन शेयर एनी थिंग, दैट पर्सन कैन बी एनी वन, अ पर्सन इन योर रिलेटिव ऑल्सो, और योर पेरेंट्स, योर फादर, योर मदर, योर सिस्टर, योर ब्रदर, योर गुड फ्रेंड इन फ्रॉम कॉलेज टाइम्स और फ्रॉम योर कंपनी और फ्रॉम एनी वेयर, ठीक है, फ्रॉम एनी वेयर, बट देर शुड बी 2-3 पर्सन, एंड इफ यू आर नॉट हैविंग, इन्वेस्ट ऑन दैट पर्सन, यू शेयर थिंग्स, यू ट्राई टू नो दैट पर्सन, गो आउट समटाइम्स, गो फॉर अ कॉफी, जिस इंटरेक्ट, सो यू शुड इमोशनली इन्वेस्ट ऑन सम पीपल टू शेयर थिंग्स, सो दैट वेन एवर यू फील दैट यू आर इन स्ट्रेस, यू कैन ऑलवेज शेयर एंड गेट सम काइंड ऑफ एडवाइस, और एटलीस्ट फील काइंड ऑफ लाइट दैट ओके हाँ, मतलब कोई है जो आपको बोल देता है, फिर कह रहे क्यों टेंशन ले रहे हैं, क्यों टेंशन ले रहे हैं, मतलब सब बढ़िया है, मतलब मैं हूँ ना, ऐसा होता है यार, मेरे साथ भी हुआ था एक बार, पर मैंने फिर ये किया तो फिर सब ठीक हो गया, टाइम के साथ सब चेंज हो जाता है, मतलब ये सारी चीज़ें, कोई अगर आपको ऐसा नहीं करना इसे सब सॉल्व हो जाएगा, पर एटलीस्ट यू विल फील सम काइंड ऑफ सपोर्ट कि यार दैट पर्सन इज़ नॉट जजिंग मी, वरना आजकल क्या होता है, आप किसी से शेयर करो दे स्टार्ट जजिंग यू कि अभी तुम्हारी गलती है, ऐसा नहीं होता यार, यू हैव टू अंडरस्टैंड, मतलब सी आई विल टेल यू वन थिंग कि कभी भी ना किसी से आर्ग्यू नहीं करना चाहिए, ठीक है, यू शुड ऑलवेज ट्राई टू डिस्कस योर
योर प्रॉब्लम्स, डोंट एवर आर्ग्यू, क्योंकि आप आर्ग्यू करते हो तो क्या होता है कि कहीं ना कहीं फिर बाद में सामने वाला पर्सन आपको उसके लेवल पे ले आता है, ठीक है, मतलब, और फिर वो उसमें वो जीत भी जाता है वो आर्ग्यूमेंट में, क्योंकि वो एक्सपर्ट है उस चीज़ में, ठीक है। तो आपको कभी किसी से आर्ग्यू नहीं करना है कुल मिला के, मतलब आपको ऐसा नहीं कि यार ऐसा ही होता है, तुमको नहीं पता है, हमको ज़्यादा पता है, हम कह रहे हैं ना मानो हमारी बात, फिर आप आर्ग्यू करते रहोगे करते रहोगे करते रहोगे, फिर क्या होगा एट दी एंड आपको फिर गुस्सा आने लगेगा, आप ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाओगे, और जो आपका थोड़ा बहुत भी ठीक ठाक फ्रेंड था आप उसको भी लूज़ कर दोगे। तो ऐसा नहीं होता ना, मतलब आप इन्वेस्ट करने की जगह आपने मतलब बुरा एकदम कबाड़ा कर दिया, तो ये नहीं करना है, ठीक है। किसी से भी आर्ग्यू नहीं करना है, लर्न दिस थिंग, ट्राई टू इग्नोर, ठीक है, इग्नोरेंस इज अ ब्लिस, ऐसे ही नहीं बोला गया है, ट्राई टू इग्नोर, डोंट एवर ट्राई टू टेक थिंग्स ऑन योर ईगो पे कि उसने ऐसा क्यों बोला, मतलब ऐसा नहीं बोलना चाहिए था उसको, है ना। और ठीक है, ये सब चीज़ें बहुत छोटी छोटी बट इट मैटर्स। सो मेरा मेन पॉइंट है कि ट्राई टू इन्वेस्ट, है ना, इन्वेस्ट करो, ट्राई टू इन्वेस्ट ऑन पीपल, सी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, पीपल डोंट, पीपल केवल इन्वेस्टमेंट से मतलब लोग समझते हैं कि ओनली मनी मनी, नो, इन्वेस्टमेंट, इमोशनल इन्वेस्टमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इफ़ यू वॉन्ट टू हैंडल योर मेंटल स्ट्रेस, ठीक है। एटलीस्ट हैव टू थ्री पीपल, ठीक है, जिससे आप बिल्कुल एकदम दिल खोल के बात कर सको, और वो इंसान आपको जज नहीं करेगा, वो इंसान सिर्फ और सिर्फ आपकी बात सुनेगा और समझेगा और बोलेगा कि यार टेंशन मत ले, सब ठीक होगा, इट विल बी गुड, और डेली आपसे पूछेगा, मतलब वो बहुत छोटी छोटी चीज़ें बट इट मैटर्स। अगर आप टेंशन में, अगर आपको उसका उसका दो बार ही फोन आ गया कि यार बता क्या हुआ, आप कैसा लग रहा है, क्या हो गया, ठीक है, स्लोली स्लोली दैट पर्सन विल स्टार्ट हीलिंग, उससे कोई पूछ ही नहीं रहा है, सब उसको जज कर रहे हैं कि तेरी गलती है, तेरी गलती, क्या करेगा फिर इंसान, फिर कुछ अलग दूसरा स्टेप ही लेगा, ठीक है। सो अंडरस्टैंड दिस थिंग। थर्ड थिंग इज, दो थिंग मैंने बोल दी, पहला था कि टाइम मैनेजमेंट, दूसरा हो गया टॉक टू समवन, इन्वेस्ट इन समवन, ठीक है। थर्ड थिंग इज कि आप जो भी चीज़ें कर रहे हो ना, जैसे टाइम मैनेज, जो भी चीज़ें आप कर रहे हो लाइफ में, इट शुड बेस्ड ऑन व्हाट, बेस्ड ऑन योर प्रोफेशन, ऑन योर प्रोफेशन, ऑन योर सिचुएशन, ऑन योर सर्कमस्टेंसेस। मैं समझाता हूँ इस चीज़ को, जैसे मान लो कि जैसे मैं अभी, जैसे मेरा जॉब मैं कर रहा हूँ, ठीक है, मेरा जॉब बहुत ज़्यादा, जैसे दिन रात इधर से उधर जाना, भागना दौड़ना, डिस्ट्रिक्ट में क्या चल रहा है क्या नहीं, सब चीज़ें, फैसिलिटीज़ करवाना, बहुत सारा, मतलब ठीक है, चीज़ें होती हैं, बहुत सारी फील्ड्स हैं। तो अब मैं शाम को आके, जैसे मान लो मैं रात को आया, मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ, मेरा माइंड काफ़ी ज़्यादा, मैंने मतलब काफ़ी काम किया है, तो मैं रात को आके फिर ये नहीं करूँगा कि मैं किसी से बहसबाजी कर रहा हूँ घर पे, मैं अपना सारा स्ट्रेस घर के बाहर ही छोड़ के आ जाऊँगा जो भी है, क्योंकि घर में जब मैं आ रहा हूँ तो जो भी मेरे साथ है लोग, ठीक है, कोई भी, अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हो तो घर में आपके पापा मम्मी हैं, अगर आप मैरिड है तो घर में आपकी वाइफ है, आपके बच्चे हैं, ठीक है, कुछ भी, आप घर में आके अगर उस चीज़ को लेकर आए ना घर के अंदर, तो फिर वो आपका स्ट्रेस बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा मैं बताता हूँ, पहले बात तो आप अपने काम से ऑलरेडी ने थके आ रहे हो, वो आपका उसका स्ट्रेस आपने घर में आके अपने लव्ड वंस पे निकाल दिया, तो क्या होगा, वो भी आपसे गुस्सा हो जाएंगे, वो कुछ ऐसा वैसा बोल देंगे जो आपको ख़राब लगेगा, ठीक है, फिर आप उसके बारे में सोचोगे रात को कि यार क्यों किया मैंने ऐसा, रिग्रेट करोगे, तो आप समझ रहे हो वो चेन आपने ही बिल्डअप की है, कोई और उसका कारण नहीं है। आप क्या सोचते हो कि उसने ऐसा क्यों बोला, उसने ऐसा क्यों बोला, मेरे क्यों नहीं समझती है, या फिर अगर आप वाइफ को लेके बोल रहे हो या फिर अपने पेरेंट्स को लेके बोल रहे हो, तो आप ये नहीं समझ रहे हो कि यार स्टार्ट तो आपने किया, मतलब घर के अंदर तो आप लेकर आए ना, आपका वो फील्ड अलग था, ये फील्ड अलग है, इधर आपको कोई जज नहीं कर रहा है, इधर आपके प्यार, मतलब आपके लव्ड वंस रहते हैं, राइट, दे आर नॉट जजिंग यू, दे विल नॉट टेल यू कि आपने ऐसा क्यों किया आज, वैसा क्यों किया, दे आर जस्ट फीलिंग कि देर इज जस्ट फीलिंग हैप्पी कि अच्छा आप वापस घर आए हो एंड आप कुछ अच्छा वक्त बिताएंगे साथ में, पर नहीं, पर आप नहीं समझ रहे हो उस बात को, आप सारा गुस्सा उन पर निकल, क्यों, क्योंकि आपको पता है कि ये कुछ नहीं कहेंगे, इन पर कुछ भी बोल दो, पर ऐसा नहीं होता है, ठीक है। यू शुड नो द डीमार्केशन बिटवीन योर प्रोफेशनल लाइफ एंड पर्सनल लाइफ, ये बहुत बहुत नॉर्मल चीज़ है, पर लोग समझ नहीं पाते हैं, और इसकी वजह से बहुत लोग स्ट्रेस में आते हैं। आप देखिए, बहुत सारे जो बहुत सारी स्टडीज़ रिवील की है कि स्ट्रेस लेवल जो है ना मैक्सिमम होता है 25 से 40 के बीच, मतलब स्टूडेंट्स का तो होता ही है, पर मैक्सिमम इस पीरियड में होता है, क्यों, क्योंकि इस समय प्रोफेशनल पर्सनल लाइफ में लोग बैलेंस नहीं कर पाते हैं, सारा गुस्सा जो भी है आता है मतलब अपनी प्रोफेशनल लाइफ में सारा निकाल यहीं निकालते हैं घर पर आके, वो नहीं होना चाहिए। तो घर पर आके मेरा पॉइंट ये है बस कि आपकी पर्सनल लाइफ, जो पर्सनल लाइफ स्टाइल है, वो लाइफ स्टाइल शुड बी बेस्ड ऑन योर प्रोफेशनल लाइफ स्टाइल। आई विल एक्सप्लेन दिस थिंग। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोफेशनल लाइफस्टाइल में बहुत स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा आपको काम दिया जा रहा है और आप इतना नहीं संभाल पा रहे हैं, या फिर स्टाफ कम है वगैरह वगैरह, तो आप घर पे उसी तरह का बिहेवियर रखिए, मतलब कि आप घर पे ट्राई टू चिल मोर,
अगर आपको लगता है कि वर्क में ज़्यादा स्ट्रेस है तो घर पे आके ज़्यादा मूवीज़ देखिए, शाम को निकल जाइए आइसक्रीम, अभी तो नहीं जा सकते कोरोना टाइम पे, आइसक्रीम खाने निकल गए, वॉक पे निकल गए रात को, मतलब अपने पेरेंट्स के साथ कुछ बातें करने लग गए, बाहर बैठ के चाय पी रहे हैं। ऐसा नहीं कि शाम घर पे आके भी एकदम मायूस मायूस और एकदम रूम में पड़े हुए हैं, कोई मतलब ही नहीं किसी से, और फिर सबको यही बोल रहे हैं कि अरे यार मेरा दिन बहुत ख़राब था, मेरे से बात मत करो, दिमाग मत करो। तो क्या कर रहे हो आप ऑलरेडी स्ट्रेस, और यहाँ पे आकर भी आप स्ट्रेस, और आप दूसरों को भी स्ट्रेस कर रहे हो, तो आप मेंटल स्ट्रेस अननेसेसरी का बढ़ा रहे हो। ठीक है, इट मेक्स नो सेंस, ठीक है, कोई सेंस नहीं बनता। तो आपकी जो पर्सनल लाइफ स्टाइल है, इट शुड बेस्ड ऑन योर प्रोफेशनल लाइफ स्टाइल। अगर आपकी प्रोफेशनल लाइफ स्टाइल चिल है, मतलब आपको इतना काम नहीं है, मतलब ठीक है यार, हैप्पी विथ इट, आप आराम से काम भी कर रहे हैं, खुश है, तो घर पे आके आप, मतलब ठीक है, घर पे आके आप नॉर्मल रह सकते हैं। आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई, आप ऐसे ही हैप्पी, आप ऐसे ही खुश है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप एकदम ज़बरदस्ती का बाहर घूमने जा रहे हैं, ज़बरदस्ती का वो अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हैं। नो, स्टे नॉर्मल। ये पॉइंट थोड़ा सा टेढ़ा है आई नो, लेकिन ये पॉइंट समझना ज़रूरी है, ठीक है, मतलब डीमार्केशन बिटवीन योर पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ, ठीक है। ऑल्सो हाँ, जैसे मूवी, जैसे कोई सिंगल रह रहा है, अकेला रह रहा है, तो मूवी चॉइसेस, जैसे आप मूवी भी देखते हो, तो इट शुड बेस्ड ऑन द काइंड ऑफ डे यू हैड। अगर आपका डे बहुत ज़्यादा हेक्टिक रहा और बहुत ज़्यादा मान लो आप किसी से लड़ाई बहसबाजी हो गई कहीं फील्ड में, तो आप घर पर आकर ऐसे नहीं कि आप कुछ भी एकदम डिप्रेसिंग मूवी, डिप्रेसिंग मूवी इन द सेंस कि एकदम कोई ऐसी मूवी देख रहे हैं मर्डर वाली, या कोई एकदम क्राइम वाली देख रहे हैं, तो आपको और ज़्यादा ख़राब लगेगा कि क्या है यार, मतलब, या फिर कोई आप ऐसी मूवी देख रहे हैं जो उस पर बेस्ड है मेंटल सिकनेस पर। मैं नहीं कह रहा कि वो मत देखिए, कभी अच्छे मूड में देख लीजिए, उस दिन आप कोई कॉमेडी देख लीजिए, मतलब कुल मिला के यू हैव टू बैलेंस योर डे, एवरी डे यू हैव टू बैलेंस योर डे, कि अगर कहीं इफ देर इज इफ समथिंग इज़ नॉट गोइंग गुड एट सम प्लेस, यू आर मेकिंग इट अप एट सम अदर प्लेस, यू आर बैलेंसिंग थिंग्स, ठीक है, दैट शुड बी डन। एंड देन इग्नोरेंस, ठीक है, फिफ्थ सोल्यूशन जो है, मतलब मेरे को लगता है वो इग्नोरेंस, ठीक है, ट्राई टू इग्नोर, बिल्कुल एकदम, मतलब इस बात को ना एकदम बिल्कुल अपने माइंड में बिठा लीजिए, स्ट्रेस से बचना है तो इग्नोर करो, मतलब फालतू चीज़ों को इग्नोर करो। फालतू चीज़ें क्या होती क्या नहीं होती, वो आपको डिपेंड करता है, मतलब वो आपके परसेप्शन पे डिपेंड करता है, आपके फ्रेंड सर्कल्स पे डिपेंड करता है, ठीक है, मतलब इन द सेंस कि कैसे समझो आपको एक बात, ठीक है, आई विल गिव यू वन एग्जांपल, कि अगर आप मान लो आप आप कहीं विजिट पे गए, ठीक है, फील्ड पे कहीं पर भी विजिट पे गए, अब आपको वहाँ पे कोई ऐसा बोल दें कि आप तो काम नहीं करते हो कुछ भी, है ना, हम 2 साल से बोल रहे हैं काम हुआ नहीं, और आप ठीक है, उसने बोल दिया एक बार को बोल दिया, ठीक है, और वो सही भी है, चलो उसने बोल दिया, उसको प्रॉब्लम हो रही होगी कुछ, आप घर पे आके वही वही सोच रहे हो पूरे टाइम कि उसने ऐसे क्यों बोला, क्या है, और तुम उसको लेके स्ट्रेस ले रहे हो। तो मैं ये नहीं कह रहा कि उस, मतलब वो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, काम होना चाहिए उस जगह पर या फिर जो भी रिक्वायरमेंट है, लेकिन तुम हैंड टू हैंड तो वो चेंज नहीं कर सकते ना। मे भी कोई बहुत बड़ी चीज़ की बात कर रहा है, जो कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो, कोई भी ऐसी चीज़ जो आप 1 सेकंड में चेंज नहीं कर सकते, तो आप उसको इग्नोर करिए, मतलब अदर लैंग्वेज में इट इज़ लेट इट गो, डोंट ट्राई टू प्लीज़ एवरी वन, सबको खुश करने की कोशिश मत करिए, ठीक है, सबको खुश, सबकी रिक्वायरमेंट पूरी करने पे बैठ जाएंगे तो फिर आप एकदम, आपको रोज़ के रोज़ आपको 100 स्ट्रेस होंगे, ठीक है, डोंट ट्राई टू फुलफिल पीपल्स एक्सपेक्टेशंस, ठीक है, ऐसा नहीं कि हमेशा बस ये सोच रहे कि मतलब कि उसने ऐसा क्यों बोला, उसने ऐसा क्यों बोल दिया, उसने ऐसा क्यों किया, अरे ठीक है यार, कर दिया, वो उसको अच्छा लगता है वो करना, पर आप उस चीज़ को सीरियस ले रहे हैं, इसका मतलब आपने क्या करा, अपनी चाबी उसके हाथ में दे दी, ठीक है, अभी आप घर पे तो आ गए पर आप वही वही सोच रहे हैं कि उसने ऐसा क्यों बोला। फ्रेंड्स में ले लीजिए, फ्रेंड सर्कल्स में होता है ये कि कोई किसी को कोई स्टेटमेंट बोल देता है तो उस चीज़ को लेकर बैठ जाते हैं कि यार उसने ऐसा क्यों बोला, उसने तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, मैंने ऐसे कहाँ कुछ किया है, उसके लिए इतना कुछ किया मैंने, अब वो ऐसे मुझे बोल रहा है, बोल रही है, मतलब मेरे को तो बहुत, मेरे को बिल्कुल, मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है, फिर आप कॉल करके बोलेंगे, उस समय आपका वो दोस्त काम आएगा जिस पर मैं इन्वेस्ट करने की बात कर रहा था, तो उसको कॉल करके बोल दीजिए कि यार ऐसा ऐसा हुआ, पर ठीक है छोड़ो यार, आई डोंट केयर, ठीक है, बस ख़त्म। उसको ये मत बोलिए उसको अपने फ्रेंड को कॉल करके, और उसने ऐसा बोला, मैं तो बिल्कुल बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गई, है ना, ठीक है, दीज आर वेरी स्मॉल थिंग्स बट इट मैटर्स, मतलब आपको कभी भी किसी और के बोलने पर अपने आप को मतलब पेन नहीं पहुंचाना चाहिए, ठीक है, जब तक कि वो बहुत इंपॉर्टेंट ना हो कोई, जैसे मान लो अगर आपके 2-3 लोग एकदम क्लोज फ्रेंड है, उसमें से कोई कुछ बोल देता है तो ठीक है, वो हर्ट होता है, वो मैं समझता हूँ, इट हर्ट्स, तो उस पर तो फिर आपको उसके और तरीके हैं, ठीक है, वो अलग, उसका अलग स्टाइल है डील करने का, पर जनरली लोग, मैंने देखा है, मैंने बहुत लोग देखे हैं, मतलब कि वो ऐसे, सर हम इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि उसने ऐसा बोला कि आर्ट स्ट्रीम वाले तो कर नहीं पाते, सारी सीट्स इंजीनियर ले जाते हैं, IIT वाले ले जाते हैं, अरे ऐसा नहीं होता है, मतलब ठीक है वो एक फैक्ट है कि वो फैक्ट है कि चलो IITs वाले ज़्यादा सीट्स ले रहे, पर इट
मतलब इट डजेंट मीन कि मतलब कि आपका मतलब आप कर ही नहीं सकते, अगर आप आईटी से नहीं तो आप नहीं कर पाएंगे, ऐसा नहीं होता है। द ओनली थिंग इज कि सी व्हाट मैटर्स इज कि वो फ्रेंड सर्कल का फ़र्क पड़ जाता है। अभी जो आईआईटी से आ रहे हैं तो फिर वो थोड़ा सा ये होता है कि उनके फ्रेंड सर्कल वो बहुत सोच समझ के चुनते हैं कि हम किसके साथ रहना है, कहाँ पे जाना है, थोड़ा उनके पास ज़्यादा वो होती है लॉजिक्स, इसलिए वो उस पर सीड कर जाते हैं। मी भी मतलब मेरे को पर्सनली ये रीज़न लगता है, देयर कैन मेनी अदर रीजन्स, ठीक है, तो इसलिए इग्नोर करो, अननेसेसरी चीज़ को इग्नोर, ठीक है, किसी ने कुछ बोला इग्नोर, जब तक कि वो नहीं बना ना हो, किसी ने आपके ऊपर स्टेटमेंट पास किया इग्नोर, ठीक है, इग्नोर, लोगों को इग्नोर करो, आगे बढ़ो, हर कोई मैटर नहीं करता, किसी को प्लीज़ करने की कोशिश मत करो, ठीक है, सिंपल चीज़ है, बिल्कुल एकदम माइंड में बैठा लो, ठीक है। फाइनली एक थिंग है, जैसे कि अभी जैसे मेरे कुछ क्लोज़ फ्रेंड्स हैं, ठीक है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर मतलब आर्टिकल्स लिखते हैं, तो मेरी फ्रेंड है नमिता शर्मा है, तो उसने एक आर्टिकल लिखा था कि टेक अ पॉज, टेक अ पॉज सेड होप, मतलब वो भी यही बात उसमें कह रही है कि मतलब जितना हो सके आप एक बार को रुकिए और ये सोचिए मतलब कि क्या आपकी ज़्यादा मेंटल पीस से ज़्यादा ज़रूरी उसका स्टेटमेंट है, जस्ट थिंक अबाउट इट, आई डोंट थिंक कि है, मतलब आपकी मतलब उसका स्टेटमेंट सामने वाले ने क्या बोला, किसी ने क्या बोला, या सोशली सोसाइटी क्या चाहती है, उसके बेसिस पे अगर आप अपना खुद का माइंड ख़राब कर रहे हैं तो इसमें गलती सोसाइटी की नहीं है, सोसाइटी की गलती तो खैर मतलब वो तो ऐसी गलती है जो हिडन है डिस्गाइज फॉर्म में, लेकिन इस समय आपको पता है ना कि यार मैं मतलब आपको उस समय 2 मिनट पॉज लेना है, 2 मिनट पॉज लेना है और सोचना है कि अच्छा मतलब जैसे मान लो आपको किसी चीज़ को स्ट्रेस हो रहा है तो आप ये मत सोचिए कि उसने ऐसा क्यों बोला, क्या क्या बोला, ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, आप ये सोचिए 2 मिनट पॉज लेके कि यार उसने ऐसा बोला उससे मतलब मुझे स्ट्रेस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, बस ये सोचिए और ये पूछिए खुद से कि मतलब शुड आई टेक दैट थिंग सीरियसली, फिर आप देखिए कि अच्छा फिर आपको आपको अपने आप जवाब मिलेगा कि नहीं यार कोई सेंस नहीं है, ऐसा तो लाखों चीज़ें हैं, ऐसे तो हर चीज़ को अगर मैं स्ट्रेस लूँगा तो फिर क्या मतलब, ठीक है इग्नोर यार आगे बढ़ो, तो वो पॉज लेना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है, आप एकदम 2 मिनट के लिए रुक जाइए, ठीक है, उसके बाद पूछिए खुद से, आपको जवाब मिलेगा, 100% मिलेगा, इट मे सीम फिलोसॉफिकल, इट मे सीम फिलोसॉफिकल बट इट इजेंट लाइक समथिंग दैट यू कांट फील इन रियल लाइफ, ठीक है, फिलोसॉफिकल थिंग्स आर ऑलवेज रियल, आई फील सो, ठीक है, इफ़ यू नो हाउ टू फील देम, ठीक है, तो ये इसके ऊपर ही आई एम टेलिंग वन मोर थिंग कि कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड की लोग बात करते हैं जनरली, ठीक है, सो वट आई थिंक कि मेंटल स्ट्रेस लोग पीपल से कि इट इज़ बेस्ड ऑन योर सबकॉन्शियस थिंकिंग, मतलब कि वॉट यू हैव बीन ट्रेन फॉर, लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ़ अ गर्ल इज़ फीलिंग स्ट्रेस मे बी लाइफ में, तो नॉर्मली स्टडीज़ हैव रिवील्ड कि बहुत हाई चांसेस होते हैं कि शी इज़ बींग रिस्ट्रिक्टेड, सोशल नॉर्म्स का रिस्ट्रिक्शंस होता है इसलिए वो स्ट्रेस रहती है, वो कुछ पढ़ना चाहती पर पढ़ नहीं पाती, कुछ कुछ फील्ड में जाना चाहती पर जा नहीं पाती है क्योंकि कहीं ना कहीं लोग उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं घर के, उसको एक स्टीरियोटाइप्ड वे में देखते हैं, समझते हैं कि शी शुड डू दिस ओनली, शी कांट डू दिस एंड ऑल, एंड शी शुड गेट मैरिड बाय दिस एज एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड, तो वॉट आई आई फील कि दोज आर नॉट सबकॉन्शियस थिंग्स, ठीक है, मतलब वो है, आई अंडरस्टैंड कि चलो ठीक है आपको बोल रही सोसाइटी से, बट यू आर ऑलवेज ऑलवेज यू आर ऑलवेज कॉन्शियस अबाउट द फैक्ट दैट यू आर टेकिंग अ डिसीजन, मतलब आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो आपको पता है कि मैं ये डिसीजन ले रहा हूँ, अगर मैं लूँगा तो इसका ये इफेक्ट होगा, ये होगा, ये होगा, अगर आपको लगता है कि अगर मैं पढ़ाई छोड़ देती हूँ अगर आज सोसाइटी के कहने पे या पेरेंट्स के कहने पे या रिलेटिव के कहने पे, तो मैं कल को हाउसवाइफ बनूंगी या फिर ये बनूंगी और मेरी लाइफ ऐसी होने वाली है, आपके पास वो पावर होना चाहिए सोचने का, इफ़ यू कैन थिंक दैट वे यू विल नेवर टेक द डिसीजन, आप सोच नहीं पाते हो मतलब, और मैं ये नहीं कह रहा कि उसमें आपकी गलती है, लेकिन मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि आप सोचिए उस चीज़ को, ठीक है, मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि थिंक अबाउट इट, ठीक है, जस्ट थिंक अबाउट इट, आप एक बार को 2 मिनट के लिए पॉज लीजिए और सोचिए कि जो मैं डिसीजन ले रहा हूँ क्या इसका इफेक्ट होने वाला है, ठीक है, क्या सही में ऐसा मतलब सही में मैं खुश रहूँगी या नहीं, जैसे कल को आप साइंस भी ले रहे हैं, ठीक है, 11th में, या फिर आप आर्ट्स ले रहे हैं, या फिर आप कॉलेज के बाद यूपीएससी करने का सोच रहे हैं, तो बस ये मत सोचिए यूपीएससी यूपीएससी आई एस आई एस आई एस आई पी एस आई पी एस आई पी एस आई आर, नो ऐसे मत सोचिए, ऐसे सोचिए कि अच्छा ठीक है अभी मैं अगर ये करता हूँ तो मुझे इतनी तैयारी करनी पड़ेगी, यहाँ जाना पड़ेगा, क्या इसका लॉजिक है,
और इसके बाद मेरी लाइफ ऐसे होने वाली है, क्या मैं रेडी हूँ कहीं भी इंडिया में सर्व करने के लिए? अच्छा, ऐसा नहीं है कि मैं यहीं रहूँगा, अगर मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, ट्राई टू बी प्रैक्टिकल एंड लॉजिकल, डोंट गो विद द थिंग्स दैट पीपल से कि मतलब जैसे यूपीएससी में गए आईएएस बन गए तो लाइफ सेट है, ऐसे सोच के कभी तैयारी नहीं करनी है। साइंस में गए तो बहुत ब्राइट फ्यूचर है, ऐसे सोच के कभी साइंस नहीं लेना है। हमेशा ये सोच के लेना है क्या आपके लिए वो मेंटल पीस लाएगा या नहीं लाएगा, आपको ये सोचना है। ठीक है, बहुत लोग हैं जो मैंने देखा है, मतलब आई हैव सीन कि उस समय फोर्थ ईयर में, थर्ड ईयर में जो कॉलेज इंजीनियरिंग में, सब लोग मतलब कोडिंग सीखना स्टार्ट कर देते हैं कि विल गेट अ वेरी गुड जॉब इन अ सॉफ्टवेयर कंपनी एंड विल अर्न अच्छे से एंड विल लिव अ गुड लाइफ। बट आई हैव सीन आफ्टर 1 ईयर और 2 ईयर दे स्टार्ट फीलिंग द स्ट्रेस कि आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस एनी मोर। मतलब अगर आपको एक साल में ही अगर आपको ऐसा फील होने लग जाए कि यार आई शुडेंट डू दिस, मतलब मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है ये काम करने में, तो इसका मतलब उस समय आपने चॉइस प्रेशर में आके ली थी, उस समय चॉइस ली थी आपने, ये सोच कर नहीं ली थी कि आपको मेंटल पीस मिलेगी नहीं मिलेगी, आपने ये सोच कर ली थी कि मतलब सोसाइटी में क्या इमेज रहेगी एंड मैं मतलब व्हाट पीपल विल थिंक एंड ऑल। शुड ऑलवेज थिंक कि आपको मेंटल पीस मिलेगी या नहीं मिलेगी काम करके। सी आई कुड मतलब आई एम नॉट बोस्टिंग अबाउट इट, लेकिन अगर मैंने एग्ज़ाम किया और मैं अगर यहाँ तक पहुँचा हूँ तो उसका बहुत बड़ा रीज़न ये था कि आई ऑलवेज न्यू कि मैं ये काम करूँगा तो आई विल फील वेरी हैप्पी अबाउट इट। मतलब आई विल वर्क इन द फील्ड एंड आई विल डू सोशल सर्विस, आई विल फील गुड। मतलब मेरे को कभी ऐसे इंजीनियरिंग मैंने की पर मुझे रियलाइज़ हुआ कि नो आई कैन नॉट डू, आई विल नॉट गेट मेंटल पीस। ऐसा नहीं मुझे जॉब जॉब अच्छी खासी मिल जाती, लेकिन मेरे को पता था कि मैं मेंटल पीस नहीं आ पाएगी मुझे कभी भी। आई विल ऑलवेज थिंक कि आई एम डूइंग इट ओनली फॉर द रीज़न दैट आई हैव टू डू सम जॉब, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, सो ये सारी चीज़ें आई हैव कवर्ड ऑलमोस्ट एवरीथिंग। सो टाइम मैनेजमेंट, टॉकिंग टॉकिंग विथ अ फ्रेंड हु विल नॉट जज यू बट हु विल ऑलवेज ट्रस्ट यू एंड हु विल ऑलवेज ट्राई टू अंडरस्टैंड यू। ठीक है, ऐसे लोगों पे इन्वेस्ट करना, तो वो कोई भी हो सकता है, जैसे मैंने भी इन्वेस्ट किया है। ऐसा नहीं है कि जैसे मैंने भी अपने, मेरे पेरेंट्स है ही, पेरेंट्स पे तो मैं हमेशा उनसे ओपनली रहता हूँ प्लस, लेकिन मैंने भी अपने 3-4 दोस्त हैं जिन पे मैंने अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है, मतलब उनके साथ मैंने सब शेयर किया है। ठीक है, सब कुछ मैंने उनको बोला है कि ऐसा है, और वो मुझे कभी जज नहीं करते हैं, वो हमेशा सुनते हैं, दे अंडरस्टैंड मी कि अच्छा ठीक है, ऐसा ही कह रहे हो यार, हम समझते हैं, पर कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, सब ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें मैटर करती है, आप भी इन्वेस्ट करिए प्लीज़। ठीक है, इमोशनल इन्वेस्टमेंट, ये बात याद रखिए, बहुत ज़रूरी है मेंटल स्ट्रेस के लिए। फिर मैंने आपको बताया कि प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में डीमार्केशन करना सीखी है। ठीक है, स्ट्रेस अपने आप कम हो जाएगा, पर्सनल लाइफ से हमेशा खुशियाँ लेने की कोशिश करिए, प्रोफेशनल में भी खुशियाँ मिलेगी पर स्ट्रेस ज़्यादा रहेगा, वो नेचुरल है। ठीक है, कोई भी जितनी बड़ी पोजीशन पर आप होंगे उतना स्ट्रेस रहेगा, लेकिन पर्सनल लाइफ में आपको खुशियाँ ढूंढनी है, फिर मतलब बैलेंस करिए चीज़ों को। ठीक है, फिर इग्नोर करना सीखिए। ठीक है, ये मैंने आपको बताया। फिर सेल्फ केयर और सेल्फ लव करना सीखिए, हॉबीज़ डेवलप करिए, कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीख लीजिए। ठीक है, इट हेल्प्स, आई एम टेलिंग यू। मतलब मैं कितना भी स्ट्रेस हूँ, लेकिन जब मैं पियानो आके बजाता हूँ या फिर मैं जब भी म्यूज़िक सुनता हूँ, आई फील टोटली रिलैक्स्ड, पूरा स्ट्रेस एक तरफ हो जाता है। ठीक है, तो मेरे लिए पियानो इज़ लाइक हीलिंग पावर, इट हैज़ इट काइंड ऑफ हैज़ हीलिंग पावर। ठीक है, सो यू ऑल्सो डेवलप सम काइंड ऑफ हॉबीज़। अब किसी को बैडमिंटन खेल के मिलते तो वो करिए। ठीक है, इफ़ यू थिंक दैट डूइंग पेंटिंग मेक्स यू हैप्पी, डू इट। देखो, एक बात और समझनी है कि डोंट कन्फ्यूज़ योर इंटरेस्ट विद योर पैशन। ठीक है, किसी को इंटरेस्ट किसी चीज़ में होता है, लोग क्या कन्फ्यूज़ कर देते हैं, मेरा पैशन ये है, मेरा पैशन वो, ऐसा नहीं होता है, इंटरेस्ट अलग चीज़ होती है। अभी मैं थोड़ी सब कुछ छोड़ के नहीं पियानो पियानो में नहीं, वही इंटरेस्ट है, वो मेरे को प्रोफेशनल लाइफ में अच्छा परफॉर्म करने के लिए हेल्प करता है। सो योर इंटरेस्ट शुड बी सच कि वो आपके मेंटल स्ट्रेस को कम करे और आपके प्रोफेशनल लाइफ में एवरी डे दे गिव यू स्ट्रेंथ कि जितना भी स्ट्रेस है यू कैन हैंडल इट। आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है, इंटरेस्ट मतलब कि आपकी हॉबीज़ क्या है, हाउ डू यू स्पेंड रेस्ट ऑफ योर डे। आप घर पे आके अगर शाम को वॉक पे जा रहे हैं, गाने सुन रहे हैं अच्छे अच्छे ऊपर बैठ छत पे बैठ के मस्त कॉफ़ी पी रहे हैं या चाय पी रहे हैं जिसको जो पसंद है, या फिर कोई अच्छी मूवी देख रहे हैं, अगर आप नेक्स्ट डे उसको देखने के बाद आपका पूरा स्ट्रेस उतर जाता है, नेक्स्ट डे आप एनर्जेटिक फील करते हो, तो वो इंटरेस्ट अच्छा है, फॉलो इट, परस्यू इट। मतलब चाहे वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हो या फिर पेंटिंग हो या फिर कोई फिजिकल एक्टिविटी हो या टॉकिंग टू ओल्ड फ्रेंड्स हो या फिर वॉचिंग अ मूवी हो, ठीक है, या फिर कुछ भी हो, मतलब तो उसको डेवलप करिए। ठीक है, या रीडिंग अ बुक हो, अच्छी अच्छी बुक्स पढ़िए जिनको इंटरेस्ट है। मतलब मैं ज़्यादा बुक्स नहीं पढ़ता हूँ टू बी वेरी ऑनेस्ट,
ठीक है, लेकिन हाँ मैं बाकी चीज़ें ज़्यादा करता हूँ जैसे म्यूज़िक को लेकर चीज़ें, ठीक है, तो मेरे को उससे अच्छा लगता है। फिर कितना भी स्ट्रेस आ जाए वर्क में, मैं रेडी हूँ हैंडल करने के लिए, ठीक है। सो आई थिंक आई हैव कवर्ड ऑलमोस्ट एवरीथिंग। सो मेन मेन पॉइंट्स आपको मैंने बता ही दिए हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा लाइफ में दिक्कतें आने वाली है आगे भी, ठीक है। एक चीज़ जो मेरे को हमेशा याद करती है, मेरे प्रोफेसर ने बोला था कि कोई भी सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं होती कि और ख़राब ना हो सके, ठीक है। थोड़ा सा न्यू काइंड ऑफ कोट है, बट ये रियलिटी है कि कभी भी ये मत सोचिए कि अरे यार ये सिचुएशन आ गई है, हाउ विल आई फेस दिस सिचुएशन, आई हैव नेवर सीन सच काइंड ऑफ सिचुएशन। यू नेवर नो, यू कैन इवन फेस मोर वर्स सिचुएशन देन दिस सिचुएशन, बट यू शुड ऑलवेज बी रेडी टू फेस एनी काइंड ऑफ सिचुएशन, एंड दैट विल हैपन ओनली इफ़ यू आर मेंटली प्रिपेयर टू फेस इट, राइट। मेंटल प्रिपरेशन कैसे आएगी, आपको मैंने बहुत सारी चीज़ें बता दी, आपका इंटरेस्ट, टाइम मैनेजमेंट, वो इन्वेस्टमेंट किसी एक दोस्त पे या दो दोस्तों पे, ठीक है, वो सारी चीज़ें मिला के आपको स्ट्रेंथ देगी मेंटल स्ट्रेस को झेलने की। मेंटल स्ट्रेस को मिटाया नहीं जा सकता, मेंटल स्ट्रेस से लड़ना सीख सकते हैं हम, ठीक है। वी कांट एलिमिनेट दैट थिंग, दैट विल ऑलवेज बी देयर, लेकिन ऐसा थोड़ी है कि कभी मतलब सचिन जी को नहीं होता मेंटल स्ट्रेस, या मोदी जी को नहीं होता, या फिर कोई भी दुनिया के बड़े पर्सनैलिटीज़ को उठा के देख लीजिए, कलाम साहब को नहीं हुआ होगा, ऐसा तो नहीं है, सबको स्ट्रेस आया। कलाम साहब का जब फर्स्ट टाइम में सक्सेसफुल नहीं कर पाए थे वो रॉकेट लॉन्च, तब भी उनको मतलब पूरा कॉन्फिडेंस दिखाया था उस समय प्राइम मिनिस्टर ने, एंड ही टोल्ड कि नो वी ट्रस्ट यू, मतलब दे टुक द मतलब विक्रम साराभाई वॉज द पर्सन, वेरी ग्रेट पर्सनैलिटी। तो वो इंसिडेंट ऐसा था कि कलाम साहब ने जब वो फेल हो गए थे, जब उन्होंने रॉकेट लॉन्च किया और वो बे ऑफ बंगाल की साइड वहाँ पे मतलब क्रॉस नहीं कर पाया लिमिट्स को, तो ही वॉज वेरी सैड। तो तब विक्रम साराभाई प्रेस में गए एंड ही टोल्ड कि आई एम द रिस्पॉन्सिबल पर्सन फॉर दिस, मतलब इसमें इनकी कोई गलती नहीं है, मेरी गलती थी। तो और फिर उन्होंने कलाम साहब पे फिर भरोसा दिखाया कि यू डू इट अगेन, आई ट्रस्ट यू। फिर नेक्स्ट टाइम व्हाट हैपेंड, नेक्स्ट टाइम ही सक्सेडेड, एंड देन एट दैट टाइम विक्रम साराभाई ही डिडंट गो हिमसेल्फ, ही टोल्ड कलाम सर टू गो एंड टेल पीपल। सो यू सी, सो वो इन्वेस्टमेंट था कहीं ना कहीं, दे बोथ न्यू ईच अदर। वही मैं आपसे कह रहा हूँ, यू शुड हैव अ विक्रम साराभाई इन योर लाइफ विथ हुम यू कैन शेयर एनीथिंग, एंड दैट पर्सन विल सपोर्ट यू नो मैटर व्हाट, ठीक है। सो मेंटल स्ट्रेस कभी भी यू कांट इग्नोर, यू हैव टू लर्न टू फेस इट, एंड हाउ डू यू फेस इट, आई हैव टोल्ड यू सो मैनी वेज, ठीक है। Try to implement at least one or two and you will sail like anything, okay? So I think itna hi tha mere basket mein to jitna maine share kiya abhi. I would like if see I have 10 minutes, so 10 minutes you ask me questions, okay? So 10 minutes you ask questions in the comment section, I'll try to answer, okay? पर्सन इज आस्किंग कैन यू बी माई विक्रम साराभाई सर। सी आई टोल्ड यू विक्रम साराभाई शुड बी समवन हु कैन टॉक टू यू एवरी डे, राइट, यू कैन लिसन टू यू एवरी डे फॉर एवरी प्रॉब्लम दैट यू आर फेसिंग। आई कांट बी लाइक आई ऑलरेडी हैव सम गुड फ्रेंड्स ऑफ माइंड विथ हुम आई शेयर। आई टोल्ड यू इन्वेस्ट ओनली इन 2-3 पीपल, दैट इज द सोल्यूशन, राइट। रोना कैसे ओवरकम करे, मतलब देखो छोटी छोटी बातों को बड़ा लग जाता है, ये तो मैंने आपको समझाया कि छोटी